सब्सक्राइब कीजिए JR टेक्निकल सपोर्ट हिंदी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्निकल एंड एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जयराज और आप देख रहे हैं JR टेक्निकल सपोर्ट हिंदी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जो है एक ट्राईपोड का अनबॉक्सिंग दिखाने वाले हैं, जो कि बिल्कुल इनिशियल बजट में द बेस्ट ट्राईपोड है। तो अगर आप भी एक ट्राईपोड जो कि बिल्कुल इनिशियल बजट में खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड कि ये जो है ट्राईपोड जो है अमेजन द्वारा जो मंगाया गया है, तो इसका अनबॉक्सिंग हम कर रहे हैं आपके सामने। तो देखिए, ये ट्राईपोड जो है 3110, ये जो है एक्चुअली मेड इन चाइना है। और चलिए इसे सबसे पहले हम खोलते हैं, इसमें क्या निकलती है। प्राइस जो है दिया गया है आपका 999, लेकिन ये जो है 489 में मैंने परचेज किया है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें कैसा ट्राईपोड हमें देखने को मिल रही है। इस प्रकार एक बैग आती है और इस बैग के साथ हम इसे देखें इसके अंदर जो है कैसी निकलती है। इस ट्राईपोड के साथ देखिए कैमरा माउंट आती है, जो कुछ इस प्रकार से है। और उसके बाद जो है देखिए, ये जो है हमारा ट्राईपोड है, जिसमें एक गियर दी गई है। और इस तरह से आप जो है, ये एक लॉकर है, जिससे जो है इस नॉब द्वारा हम जो है कम या अधिक जो है कर सकते हैं। तो चलिए इसे मैं सबसे पहले खोल देता हूँ। कुछ इस प्रकार से ये खुलेगी, फोल्डिंग है। उसके बाद दो लॉकर जो है और दिए गए हैं, जिसे 3 फोल्ड में ये जो है खुलती है, जिससे कि एडजस्ट किया जा सके। फुल लेंथ के साथ जो है ये इसकी मैक्सिमम लेंथ हुई, यानी कि 40.2 इंच। अब हम इस कैमरा माउंट की हम बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये कैमरा माउंट फ़ोन माउंट है, जिसमें कि फ़ोन को जो है क्लिप किया जाता है। तो इसे हम देख लेते हैं कैसे ये लगेगी। तो यहाँ पर एक नॉब दी गई है, इसे आप खोल के इस साइड से जो है देख सकते हैं, यहाँ भी एक नॉब है, जिससे इसे आप आसानी से फिट कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार से जो है ये जो है फिट हो जाती है। और उसके बाद इसे पुनः जो है आप इस टाइप से इसे टाइट कर देंगे। तो ये जो है इस माउंट के साथ जो है आप अपने स्मार्टफोन को कुछ इस तरह से लगा सकते हैं। तो हम देख लेते हैं ये कैसे लगेगी। तो कुछ इस प्रकार से ये लगती है, कुछ इस प्रकार से ये लगेगी। और जो है आप अपनी रिकॉर्डिंग इससे करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इस प्रकार से इस हैंडल द्वारा जो है आप इसे लेफ़्ट या राइट भी आप मूव कर सकते हैं इस तरह से। और इसे आपको फिक्स कर देना होगा। और इस नॉब द्वारा भी कुछ इस प्रकार से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, कुछ इस प्रकार से। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड कि ये जो है कम रेंज में, यानी कि एक कम प्राइस में जो है परफेक्ट आपका जो है ट्राईपोड है, जिसमें आप जो है एक जो है मोबाइल फ़ोन के द्वारा जो है अपनी रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। ये जो है DSLR के लिए मैं अलाउ नहीं करूँगा, क्योंकि ये उतनी जो है मजबूत नहीं है कि आप जो है इसमें जो है अधिक लोड दे सकें। तो एक जो है
फ़ोन के लिए जो है ये परफेक्ट ट्राइपॉड है, जिसे आप ट्राई कर सकते हैं, जिसे आप अमेज़न पे देख सकते हैं। इसका लिंक जो है मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि एक जो है आप अगर सस्ता में अगर कोई अगर ट्राइपॉड ट्राई कर रहे हैं, ये जो है आपके लिए परफेक्ट हो सकती है। और दूसरी बात ये है कि मोबाइल फ़ोन के लिए परफेक्ट है।